हेलो दोस्तों, ये कलर टीवी है 20 इंची। इसके अंदर जैसे हम लोग वायर लगाते हैं तो इसके अंदर ब्लिंकिंग की आवाज़ आती है, जो इसका रेड इंडिकेशन है। ये देखो, हमने इसकी वायर लगाई और ये इसके अंदर कोई भी रेड इंडिकेशन के अंदर चिक चिक की आवाज़ आती है। अब हम सबसे पहले इसकी सप्लाई हटाएंगे, उसके बाद इसके वो प्लेट को सेट करके इसकी सप्लाई चेक करते हैं। कलेक्टर जो आउटपुट का ट्रांजिस्टर होता है कलेक्टर, उस पर 110 वोल्ट होनी कंपलसरी है। अब हम इसकी मल्टीमीटर के द्वारा वोल्ट मापेंगे, कितनी वोल्ट इस पे है, कितना इसमें फॉल्ट है, ये सब आपके सामने होगा। ये मल्टीमीटर हमने एक ग्राउंड पे लगाया, CRT के ग्राउंड पे, और ये मेन वायर हमने इसमें लगाई पावर में, और हमने इसकी सप्लाई चेक किया। ये मल्टीमीटर के अंदर, इसके अंदर बहुत ही कम सप्लाई ड्रॉप हो रही है आपकी 110 वोल्ट। रिस्टेंस लगती है आउटपुट की ये वाली, इसमें भी सप्लाई बहुत ही कम है। तो सबसे पहले हम इसकी रिस्टेंस हटाएंगे। इसमें रिस्टेंस हमारी हीट हो जाती है। सबसे पहले जो आउटपुट की 110 वोल्ट की रिस्टेंस है वो हम हटाएंगे। उससे पहले जो हमारा फ़िल्टर है हम इसको शॉर्ट करेंगे। अगर ये शॉर्ट की आवाज़ आती है तो आप ये मतलब जान लेना कि आपके आउटपुट में फॉल्ट है। इंटरनल सप्लाई आपकी बिल्कुल ओके है और सप्लाई इस समय पूरे पावर में है, ओवरलोड सप्लाई में है। तो सबसे पहले हम जो आउटपुट की रिस्टेंस है इसको बाहर निकाल लेंगे। इसमें हमें क्या बेनिफिट रहेगा, जो हमारा ट्रांजिस्टर आउटपुट का वो कभी भी ख़राब नहीं हो सकता। ये वाली डिस्टेंस है, हम इसको बाहर निकाल लेंगे। फिर इसके हम वोल्टेज चेक करेंगे। अगर हमारी यहाँ पर 110 वोल्ट सही है तो अभी इसका आपके सामने इसकी वोल्टेज हम चेक करेंगे। ट्रांजिस्टर निकालने के बाद, ये डिस्टेंस निकालने के बाद, ये देखिए हमारी वोल्टेज पूरी मल्टीमीटर में पावर इसकी ओके है। 110 वोल्ट हमारी पूरी एक्यूरेट है। इसका मतलब जो हमारा ये सप्लाई का पार्ट है ये वाला बिल्कुल ओके है। आउटपुट के अंदर हमारे फॉल्ट है। इसके बाद हम ये सप्लाई पूरी हमारी EST पर जाएगी। EST से फिर ये 1803 पर ये ट्रांजिस्टर आउटपुट का इस पे कलेक्टर पर जाता है। ये डिस्टेंस हमारी ओके है, इसके आउटपुट भी है। अब हम इसका ट्रांजिस्टर बाहर निकाल के चेक करते हैं। सप्लाई हमने दी तो इसको हमने शॉर्ट करेंगे। अब की बार इसमें कोई भी स्पार्किंग नहीं हुई। इसका मतलब हमारी ये इंटरनल की जो सप्लाई है वो बिल्कुल ओके है। आउटपुट में हमारी फॉल्ट है। ये ट्रांजिस्टर हम आउटपुट का बाहर निकाल लेंगे और फिर हम इसकी वोल्ट, यहाँ पर इसकी वोल्टेज हम चेक करेंगे। ये हमारा ट्रांजिस्टर है आउटपुट का। बड़े ध्यान से निकालना, कभी कोई साथ में दूसरा प्रिंट इसके साथ शॉर्ट ना हो जाए। इसमें एक विशेष बात है, ट्रांजिस्टर निकालने के बाद अगर आपका रेड इंडिकेटर आ जाता है तो ये श्योर हो जाता है कि अब हम इसको रिस्टेंस को लगा देते हैं और आउटपुट को बाहर इसके निकाल देते हैं।
ये आपका ट्रांजिस्टर आउटपुट का, ये इसका काउंटिंग देख लीजिए, ये है 2190 जो इसके आउटपुट में लगा हुआ है, 2190 ट्रांजिस्टर टीटी। अब रेजिस्टेंस जो हमने बाहर निकाल ली थी उसको हम लगा देते हैं। फिर लगाने के बाद हम इसकी सप्लाई चेक करेंगे कि आउटपुट ट्रांजिस्टर में कितनी सप्लाई इसमें आई है। इसका एमीटर और बेस हमने पहले साफ करना है, कभी प्रिंट आपस में शॉर्ट न हो जाए। अब हम इसमें सप्लाई देते हैं इसकी। ये हमने सप्लाई दी, ये देखिए 110 वोल्ट हमारी पूरी मल्टीमीटर में है। अब इसका आप आगे जाकर इसका इंडिकेटर चेक कर सकते होंगे, इंडिकेटर इसका आया हुआ है। ये रेड इंडिकेटर आया हुआ है, तो इसका मतलब हमारा जो ये आउटपुट का ट्रांजिस्टर ये 60 था। अब इसमें दूसरा ट्रांजिस्टर हम डालेंगे, कोई भी डाल सकते हो आप, जो आउटपुट का है। ये 1555 है, इसमें 1803 भी आपका चल सकता है, इसमें आप डाल सकते हो। सप्लाई को शॉर्ट जरूर करना। कोई भी ट्रांजिस्टर जो आउटपुट का है कोई भी डाल सकते, 1803 कोई भी ट्रांजिस्टर आप उसमें डाल सकते हो। यहीं पे डालना, ये ट्रांजिस्टर आपने डाला, इसके ऊपर पेंच लगाया, फिर आप इसके ऊपर हम इसमें पेंच बाद में लगाएंगे आपका समय बचाते हुए। आपका समय ना खराब हो। ये आउटपुट के बाद हम इसको सप्लाई में इसमें चेक कर सकते हैं। ज़्यादातर यही फॉल्ट इसमें आता है, ज़्यादातर। इसके बीच के प्रिंट साफ कीजिए मीटर बेस के। अब इसकी वायर लगाएंगे हम। इसको हम चेक करेंगे। अब आप स्क्रीन के सामने देखिए, इसमें आपको लाइट मिलेगी। ये आपका टीवी ऑन हो चुका है। इसमें आउटपुट का फॉल्ट था, जो आपका रेड इंडिकेटर है उसमें इंडिकेशन आ चुकी है। ये आपने इसको, तो जो भी फॉल्ट आपके सामने किया, तो मेरी सभी से गुजारिश है, जो आपको अच्छा लगा, ये नेचुरल सा फॉल्ट है, तो आप इसको लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और सब्सक्राइब भी जरूर करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।